तुम्हारे साथ भी ये तो हुआ ही होगा कि जब भी भूख लगता है तब पेट में से ऐसी गुड़गुड़ गुड़गुड़ आवाज आने लगती है। मतलब ये आवाज है किस चीज की? देखो, हमारे शरीर के अंदर चीजें नॉर्मल तरीके से इधर से उधर मूव नहीं करती, ऐसे दबाव वाले मूवमेंट की वजह से इधर से उधर जाती है। अब ये आवाज हमारे पेट और इंटेस्टाइन के मूवमेंट यानी हिलने डुलने की वजह से आती है और ये आवाज 24 घंटे आती रहती है। पर जब हमारे पेट में खाना रहता है तब ये आवाज खाने की वजह से दब जाता है और हमें सुनाई नहीं देता। लेकिन जब पेट खाली रहता है तब पेट में हवा और पानी के अलावा और कुछ नहीं होता। तो अब पेट और इंटेस्टाइन के मूवमेंट की वजह से जो आवाज आती है, पेट खाली होने की वजह से वो आवाज हमें बहुत जोर से सुनाई देता है और ये गुड़गुड़ आवाज आती है।